सम्मान जो गुरु सवारियो, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सिख मिशनरी कॉलेज लुधियाना वालों जाना एस एम सी गुरमुख क्लास यूएसए विच आप सारिआं नूं जी आया, सारिआं दा स्वागत है। हर सनिचरवार असीं कुछ कौमी समस्यावां उन्हां बारे जिक्र करदे हां, विचारां करदे हां। पिछले हफ्ते असीं दरबार साहिब दे उत्ते 1984 विच हुए हमले दा जिक्र कीता सी, कुछ चुनौतियां दा जिक्र भी पिछले हफ्ते असीं कीता सी। पर पार्टिसिपेंट वालों शामिल करने वाले क्लास विच मेरा पहला आया सी, ये मौजूदा समय दे विच कौम दे अगे की प्रॉब्लम्स हन, की चुनौतियां हन, उन्हां दा कोई समाधान हो सकेगा नहीं हो सकेगा, किस ढंग नाल अगे नूं वधिया जाए, कदम किस तरह वधाए जाण, उसे विचारां होईआं सी। उस विचार अधीन ही असीं अज दा विशा रख्या है। श्री अकाल तख्त साहिब ते 1984 विच हमले तो बाद कौम नूं आईआं चुनौतियां ते मौजूदा की चुनौतियां हन, इन्हां चुनौतियां विचों असीं किवें निकल सकदे हाँ, किवें इन्हां दा मुकाबला करना है, किहड़े ढंग किहड़ी नीति इहदे लई रखी जावे जिहदे नाल असीं कौम दी चढ़दी कला दी गल कर सकीए। कुछ विचार मनमोहन सिंह जी पुंछ सर्कल तो आप जी दे नाल करनगे, जिन्होंने पिछले हफ्ते दरबार साहब उत्ते हुए हमले की दास्तान साडे नाल सांझी कीती सी। तो मैं बेनती कर रहा हाँ वीर मनमोहन सिंह जी नूं अज दा अपना विषय शुरू करन। वीर मनमोहन सिंह जी, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निरपाहो निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैपं गुरप्रसाद वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु। वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह। सन्मान योग अज दी गुरमत क्लास विच हाजर समूह सात संगत जीओ, सारे ही उड़पागी हो जो कि इस ऑनलाइन माध्यम दा इस्तेमाल करके ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ, ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਬਾਣੀ, ਕੌਮੀ ਮਸਲਿਆਂ ਨੂੰ ਜੋ ਹੈ ਬੈਠ ਕੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰਕੇ, ਸਰਵਣ ਕਰਕੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਕੁਝ ਕੁ ਸਮਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲਾਹੇ ਵਿੱਚ ਲਾਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਵੀਰ ਜੀ ਨੇ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕੌਮ ਨੂੰ ਜੋ ਦਰਪੇਸ਼ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਹਨ, ਅਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਏ ਹਮਲੇ ਤੀਜੇ ਘੱਲੂਘਾਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਕੌਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਹਨ ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੱਲ ਜੇ ਕਦੇ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੌਮ ਨੂੰ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਸੰਤਾਪ ਭੋਗਣਾ ਪਵੇਗਾ। ਅਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅਜੋਕੇ ਯੁੱਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦਾ ਯੁੱਗ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਡਿਜੀਟਲ ਯੁੱਗ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਚਲਾਕ ਹੈ। ਉਹ ਹਰ ਹੀਲਾ, ਹਰ ਤਰੀਕਾ, ਹਰ ਵਸੀਲਾ ਵਰਤ ਰਿਹਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਿਰੋਧੀ ਨੂੰ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ। ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਸ ਦੀਆਂ ਰਗਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਖੂਨ ਹੈ। ਮਹਾਨ ਇਨਕਲਾਬੀ ਯੋਧੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਇਸ ਦੀ ਨੀਂਹ ਰੱਖੀ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਾਂ ਨੇ ਸਮੇਂ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਆਪਣਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਇਆ,
अनेकां ही नाम रसीए सिमरन करन वाले भजन बंदगी वाले कुरबानी दे पुंज जिन्हां ने अपना सारा जीवन इस फुलवाड़ी नूं हरियावल बनाउण विच हरिया भरिया रखण विच ला दिता अते जिहदे कारण अज वी कौम उन्हां महान शहीदां उन्हां महान गुरसिखां ते गुरु पातशाहां दीआं घालनावां दे सदका अज वी संसार दे अंदर विचर रही है। ਭਾਵੇਂ ਜ਼ੁਲਮਾਂ ਦੇ ਝੱਖੜ ਦੇ ਝੱਖੜ ਬਹੁਤ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਝੁਲੇ ਹਨ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਵਿਦਵਾਨ ਦੀ ਗੈਰ ਸਿੱਖ ਦੀ ਜੋ ਦੋ ਪੰਕਤੀਆਂ ਉਹਨੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਉਸਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਜ਼ੁਲਮ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਜਦੋਂ ਪੱਤਾ ਪੱਤਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਵੈਰੀ ਸੀ, ਅੱਤ ਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਸੀ, ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਬੜੀ ਕਮਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਲਿਖੀ ਸੀ। ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਸ ਕੌਮ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਾ ਰਾਜ ਮੁਜੰਮਰ ਹੈ, ਆਬੇ ਤੋਹੀਦ ਕੀ ਤੁਲੀ ਹੋਈ ਕਿਰਪਾਨੋ ਮੇ, ਦੇਖ ਲੈਣਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਕਲ ਆਏਗੀ ਇੱਕ ਦਿਨ, ਇਸ ਕੌਮ ਨੇ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਪਾਈ ਹੈ ਤੂਫਾਨੋ ਮੇ। ਭਾਵ ਕਿ ਇਸ ਕੌਮ ਦਾ ਜਨਮ ਹੀ ਤੂਫਾਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਜ਼ੁਲਮਾਂ ਦੇ ਝੱਖੜ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਵਿਰੁੱਧ ਘੜੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਚੜੀ ਹੈ, ਜਵਾਨ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਸਨੇ ਭਵਿੱਖਬਾਣੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਕਿਤਨਾ ਵੀ ਵੱਡਾ ਕੋਈ ਤੂਫਾਨ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕਿੰਨਾ ਵੀ ਜ਼ੁਲਮ ਸਿਤਮ ਕਿਉਂ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਕੌਮ ਜੋ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜ਼ਰੂਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੋ ਵੱਡੇ ਘੱਲੂਕਾਰੇ ਸਨ, ਦੋ ਘੱਲੂਕਾਰੇ ਸਨ, ਵੱਡਾ ਘੱਲੂਕਾਰਾ, ਛੋਟਾ ਘੱਲੂਕਾਰਾ। ਅੱਧੀ ਕੌਮ ਲਗਭਗ ਵੱਡੇ ਘੱਲੂਕਾਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਸੀ ਉਹ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਜਾਮ ਪੀ ਗਈ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਤੀਜਾ ਘੱਲੂਕਾਰਾ ਜੋ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਵਾਪਰਿਆ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਜਦੋਂ ਇਸ ਕੌਮ ਦੀ ਨੀਂਹ ਰੱਖੀ, ਉਸ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਹੀ ਇਸ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਜੋ ਸਨ ਉਹ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈਆਂ, ਇਸ ਨੂੰ ਹੜਪਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਮਿਟਾਉਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼, ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਨ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਤੇ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਾਂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼, ਇਹ ਹਰ ਤੂਫਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸੁਰਖਰੂ ਹੋ ਕੇ ਨਿਕਲੀ। ਪਰ ਅਜੋਕੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚ ਅਸੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੀ ਕਿ 1984 ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਗਭਗ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਦਹਾਕਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਜੋ ਸੀ ਉਹ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਚੌਥੀ ਵੱਡੀ ਤਾਕਤ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਜੋ ਸੀ ਉਹ ਲੜਿਆ, ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਸੰਘਰਸ਼ ਸੀ 1984 ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਹਮਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਰੋਹ ਸੀ ਉਹ ਕੇਵਲ ਆਪਣੇ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਦੀ ਹੋਈ ਬੇਹਰਮਤੀ, ਆਪਣਾ ਜੋ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਡੁੱਲੇ ਹੋਏ ਖੂਨ ਅਤੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਪੰਥ ਪ੍ਰਤੀ ਪਿਆਰ ਸੀ ਉਸ ਦਾ ਰੋਸ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਰੋਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਜਦੋਂ ਇਸ ਇਤਨੀ ਵੱਡੀ ਤਾਕਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਆਰੰਭਿਆ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਸਰੀਰਕ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਾ ਵਾਰ ਗਏ, ਮਾਲੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ, ਘਰ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਤਸ਼ੱਦਦ ਝੱਲਿਆ, ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਕੁਰਕ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸੀ ਕਿ ਸਮੇਂ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਕਿਸੇ ਵੀ ਹੀਲੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਸੀਲੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਝੁਕਾ ਨਹੀਂ ਸਕੀ, ਭਾਵੇਂ ਸਰੀਰਕ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੁਕਾ ਗਏ। ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਸ ਵੱਡੀ ਘਾਲਣਾ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜੇਕਰ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਸਰ ਨਾ ਹੋ ਸਕਿਆ, ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਸਨ, ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਗਦਾਰ ਸਨ। ਕਿਸੇ ਕਵੀ ਦੇ ਬੜੇ ਸੁੰਦਰ ਬਚਨ ਨੇ ਜੋ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ, ਨਾ ਤੀਰਾਂ ਨਾ ਤਲਵਾਰਾਂ ਤੋਂ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਡਰੇ ਗਦਾਰਾਂ ਤੋਂ, ਸਾਨੂੰ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੋਂ ਕੋਈ ਖਤਰਾ ਨਹੀਂ, ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਆਪਣੇ ਯਾਰਾਂ ਤੋਂ। ਅਤੇ ਉਸ ਵੱਡੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਜੋ ਇੱਕ ਬੀੜਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਚਲੇ ਸਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਪੰਥ ਦੀ, ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਜੋ ਹੈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਹੀਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਾਂਗੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਕਸਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਰਹੇ। ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਇੱਕ ਨੀਤੀ ਘੜ ਲਈ ਗਈ ਹੈ, ਜੋ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੇ ਲੱਭਿਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਪੰਥ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤਾਕਤਾਂ ਨੇ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਸਰੂਪ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਦੂਜੇ ਸਰੂਪ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਸਰਕਾਰੀ ਜੋ ਤਾਕਤ ਹੈ ਜਾਂ ਗੈਰ ਸਰਕਾਰੀ ਏਜੰਸੀਜ਼ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜੋ ਇੱਕ ਮੁੱਖ ਮੰਤਵ ਹੈ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਰਿਹਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਨੂੰ ਉਹ
विरोधी समझ के मिटाना चाहते हैं ओदे उत्ते हर पक्ष तो हमला किया जाए, पर जदों उन्होंने गुरु धामां दे उत्ते हमले किए, शरीरक तौर दे उत्ते सिख नौजवानों का घाण किया या सिख संगतां नूं नुकसान पहुंचाया, बहुत वड्डा जानी माली साहित्यक नुकसान सिख कौम का किया गया। उस तो बाद एक गल उन्हां नूं फिर समझ आ गई कि भावें समा गुरु नानक पातशाह का होवे, गुरु पंचम पातशाह का होवे, गुरु छेवें पातशाह का होवे, गुरु कलगीधर पातशाह का समा होवे, 18वीं सदी के महान सिख होण, कोई भी शरीरक तौर दे उत्ते या इन्हां दे गुरधामां दे उत्ते कीता होया हमला इन्हां दे अंदर निराशा नहीं लैके आ सकदा, इन्हां नूं ढेंदियां कलां विच नहीं लैके जा सकदा, बल्कि इन्हां नूं होर बल बख्शदा है, होर मजबूती दे नाल इह अपने विरोधी दे खिलाफ, अपने दुश्मन दे खिलाफ लड़न वास्ते तैयार हो जांदे ने। अते गुरु प्यार वालिओ, उस चीज़ नूं इस तीजे घल्लूघारे तों बाद समें दीआं हकूमतां ने होर चंगी तरीके दे नाल भांप लिया, पंथ दुश्मन जो ताकतां सन उन्होंने होर चंगी तरीके नाल देख लिया कि जदों गुरु पातशाह दे पुरातन इतिहास दे अंदर ते अज दे इतिहास नूं पूर्ण तौर दे उत्ते दोहरा दित्ता गया, दो दो सुखा सिंह महताब सिंह दीआं जोड़ियां मैदाने जंग विच निधर आईआं, कई गुरु के सिखां ने वह पुरातन पूरा इतिहास जो सी उसनूं दोहरा के रख दिता, ते हुण जो समें दा विरोधी है, जिहड़ा समें दा दुश्मन है, उसने अपनी जो व्यंतबंदी है वह वखरे तौर दे उत्ते कर ली। उन्हें महसूस कर लिया कि सिख नौजवानों के जज्बातों को भड़का के इन्हां दे विच रोह पैदा करके असी अपना ही वाधू नुकसान करवा सकते हाँ, पर इन्हां नूं निगलना भी है, सिखी नूं निगलना भी है, इन्हां दा न्यारापण भी खत्म करना है, इन्हां नूं निर्बल भी बनाउणा है, इन्हां नूं दबके भी रखना है, तां उहदे वास्ते जो व्यंतबंदी है वह एक वखरी किस्म की तैयार होगी, जो असी रोज महसूस कर रहे हाँ कि भाई किस किस तरीके दे नाल दुनिया की यह पंजवीं वड्डी कौम, दुनिया के अंदर सिख कौम जो है यह पंजवें नंबर के उत्ते वड्डी कौम है, तो इस नूं निगलन का जो यतन है जिहड़ी कि कुल विश्व के अंदर अज तकरीबन फैल चुकी है, इस नूं निगलन का यतन है। जिथे 1984 के घल्लूघारे तो बाद असी प्राप्तियां की गल की सी कि विश्व पद्धर के उत्ते साडी आइडेंटिटी बन गई, विश्व पद्धर के उत्ते लोगों नूं समझ आ गई कि यह भी कोई कौम है, यह भी मार्शलटी है, इन्हां दे कोल यह भी जो मनुखता की सेवा करने वाली कौम है, उत्थे नाल नाल जो सी जिहड़ा विरोधी है वह होर चेतन हो गया, वह होर होशियार हो गया, उन्हें होर तरीकेकार जो लभने शुरू किए, तो उहदे विच जो चुनौतियां ने वह सब तो पहली गल कि साडी मानसिकता दे उत्ते जो बहुत वड्डा हमला है, साइकालोजिकली जो सिख ने अते खास करके सिख नौजवान जो है उसनों डिप्रैस करन दी कोशिश की जा रही है, उहदे विच साडे अंदर साडे नौजवानों के अंदर इनफीरियरिटी कंपलैक्स जो भरिया जा रहा है, उहदे नाल सानू जो है दोवे तरीके इस्तेमाल किए जा रहे हैं, एक पासे साडा मजाक उड़ा के चुटकले बना के या होर किसी सिख की किते कोई की हुई गलती उसनों वड्डे पद्धर के उत्ते उजागर करके सानू बदनाम करन दी कोशिश की जा रही है, इंटरनेशनल लेवल के उत्ते सानू जो है बदनाम करन दा बीड़ा जो है उन्हां एजेंसीज उन्हां सरकारां ने चुकिया है, ते दूजे पासे सानू माली तौर दे उत्ते किवें कमजोर करना है, जो साडे कोल है उहदे विच भाई सिख जो ने इन्हां दा बड़ा रिच कल्चर है, इन्हां दी शाही ठाठ बाठ है, इन्हां दा रहन सहन बड़ा तकड़ा है, इन्हां दीआं व्याह शादियां यह परवाह नहीं करदे, गल वक्री है, भावें बेचारा कर्जा ही लैके व्याह शादियां करे, सारी जिंदगी मुड़ के कर्जा ना मुके ते फिर वह भावें खुदकशी ही कर ले, यह नैरेटिव रहिंदे ने सरकार दे, एक तरीकाकार रहिंदा विरोधी का कि भाई इसकी उस्तत कित्थे करनी है, जिस उस्तत दे नाल भी यह खत्म हो सकता है, जाल च फस सकता है, इनू निंदरां ते भंडरां कित्थे है जिहदे नाल यह बदनाम होवेगा यह खत्म हो जाएगा, फिर इस दे नाल नाल जो स्टेट या अपोजिट जो एजेंसीज रहिंदियां ने उन्हां दा एक वड्डा कारण यह रहिंदा है कि इन्हां दे अंदर नैगेटिविटी भरी जाए, इन्हां दे अंदर हर गल दे विच नैगेटिविटी भरी जाए, इन्हां दे विचों ही कुछ लोगों साइकालोजिकली इतना डिप्रैस कर दियो, इतना नैगेटिव बना दियो कि जदों भी ये किते अपनी कौम की चढ़दी कला की गल करन, किते वखरेपण की गल करन, तो इन्हां दे विचों ही लोग खड़े होके एकदम उस गल का विरोध कर दे, भावें वह गल कितनी भी इन्हां दे पक्ष की क्यों ना होवे,
इन्हां दे धर्म नाल जुड़ी क्यों ना होवे, इन्हां दे सिद्धांत नाल जुड़ी क्यों ना होवे, उत्थे एकदम जो है नैगेटिविटी फैलाई जांदी है जिहदे नाल दोवे काम हुंदे ने। जे कदे एक जो है वह जदों उस चीज़ नूं निंदणगे तां फिर एक तां अपने विचों लोकी खड़े हो जांदे ने निंदण वास्ते, ते एक धड़ा तैयार हो जांदा है, एक पक्ष दा धड़ा, एक विरोध दा धड़ा। ते दूजे पासे फिर दूजी गल ये रहिंदी है कि एक जो है सोच दे अंदर इहो जी गल भर दित्ती जांदी है कि जिहड़ी बहुत सहमति हुंदी है वह विरोध च खड़ी हो जांदी है। मिसाल दे तौर दे उत्ते असीं पिछले ही दिनां विच देखिया कि श्री अकाल तख्त साहिब दे जो जथेदार हरप्रीत सिंह जी, उन्होंने मीरी पीरी दिवस के दिन एक बयान दे दिता कि सिखा नू जो हथियार ने लाइसेंसड हथियार जो ने वह रखने चाहिए ने, उहदे उत्ते वाह विरोला विरोला खड़ा हो गया। हुण वह वाह विरोला एवें नहीं खड़ा होया, उहदे पिछे भी एक बहुत वड्डा तरीकाकार है, लामबंद किया जाता है। उहदे विच जो सिख ने जो सिख आगू घूमते ने वख वख पार्टियां दे, वह दौड़ विच पहला अगे आ गए अपने आकावां नू खुश करन वास्ते, अपनी उस पार्टी के अंदर अपनी इमेज नू जिंदा रखने वास्ते, वह ये चीज उन्हां नू दसन वास्ते ते यकीन दवाउण वास्ते कि असी सिखां दे मसलियां दे विच विरोध विच खड़े होके सब तो वड्डे देश भगत बन जाते हैं। एक तो वह पक्ष खड़ा हो गया जिन्होंने एकदम विरोध शुरू कर दिता, दूजा पक्ष वह सी उन्हां दे विरोध दे नाल नाल दूजा पक्ष वह सी कि जो मीडिया के उत्ते डिबेट शुरू हो गई, सोशल मीडिया के उत्ते गल्लां शुरू हो गई, भाई जथेदार साहब जी को यह गल नहीं करनी चाहिए। हुण इहदे अंदर जे कदे कोई बरीकी दे नाल सोचे उहदे विच गलत कुछ भी नहीं सी। गलत क्यों नहीं सी कि साडा सिद्धांत है, सानू गुरु दे हुक्म ने कि भाई बिना शस्त्र केसंग नरंग भेड जानो, गह कान तांको किता ले सिदानो, यह मोर आ गया सुनो रे प्यारे, बिना शस्त्र केसंग देवो ना दिदारे। सानू तां हुक्मनामे ने कि तुसी शस्त्रधारी होना है, पंज ककारी वर्दी पाउनी है। उस वेले का जो समा सी, उस वेले शस्त्र जो सन वो किरपान सी, जिसनू कोई तलवार कहिंदा सी, तेग कहिंदा सी, जां खंडा सी। अज दे समय दे अंदर जो शस्त्र ने वो वखरे ने, लेकिन जिथे जथेदार साहब ने गल कीती वह गल सी कि सिख ने लाइसेंसड हथियार रखने ने। हुण लाइसेंसड हथियार जिहड़ा नुकता पकड़न वाला है वह यह सी कि लाइसेंसड हथियार तो भाव जो सानू कानून के दायरे के अंदर ने, और कानून अलो करता है कि हर सिटीजन वो अपने नाल लाइसेंसड हथियार रख सकता है। जदों भी स्टेट नूं जदों भी किते समाज नूं जो है उसके हथियारों तो किते खतरा भंपदा है, जां कोई इलाके के हालात इहो जिहे बणदे ने, ते अपने आप जो उत्थे दा मैजिस्ट्रेट एक आर्डर लागू करता है कि भाई एकदम तुसीं उह सारे हथियार जमा करवा दिओ। जे कदे कानूनी तौर दे उत्ते इस चीज़ का हक है तो फिर इसका इन्ना वड्डा विरोध क्यों, इतना वाह विरोला क्यों खड़ा किया गया, जदों कि असीं देखदे हां कुछ जो होर धर्मां दे नाल जुड़ियां आर्गनाइजेशनस ने वह शरेआम उन्हां दी जो है एक किस्म की सिखलाई दे रही ने। हालांकि सिख का शस्त्रां नूं हथ पाना कदी किसी के उत्ते जुल्म करने वास्ते नहीं, सिख ने अपने सैल्फ डिफेंस वास्ते अते दूजियां दे वास्ते इस्तेमाल करना है। मैं फिर बेनती करा कि जिथे तक स्टेट का नैरेटिव है, असी देख रहे हाँ कि गलवान वैली के अंदर किरपान सिख फौजी की इस्तेमाल हुई, भारत के सारे मीडिया ने उसनों खूब जो सी सराया, उस्तद की कि भाई वो गल में किरपान सी, उन्हें अपने साथी बचा ले, उन्हें जो चाइनीज फौजी सन वो मार दिते। लेकिन यही किरपान जो सिख नौजवान अपने गले दे विच पा के किते किसे कंपीटिटिव एग्जाम दे विच जांदा है, ते रोजाना असी महसूस कर रहे हाँ कि थां थां दे उत्तों खबरां आ रही ने कि एग्जामीनेशन सेंटर्स दे अंदर उस नौजवान नूं जान नहीं दिता जांदा। उहो किरपान जो है वह कई बार मैट्रो रेलवे स्टेशन दे उत्ते उतरवा ली जाती है। कारण की है कि गलवान वैली दे जो हादसा है जो सराया जा रहा है वह उन्हां आफिसर्स ने उस गल नूं सुनिया नहीं, कि वह इस चीज़ नूं नहीं समझते कि सिखां दी जो एक किरपान है यह इन्हां दे शरीर का अंग है, इन्हां दे उत्ते कोई पाबंदी नहीं, कॉन्स्टिट्यूशनल इन्हां नूं हक है अपने नाल रखण दा, लेकिन नहीं, क्योंकि एक हिडन एजेंडा है कि भाई किसी तरीके दे नाल जदों इन्हां दी मानसिकता दे विच इह चीज़ भरी जाएगी कि तुहानूं अलो नहीं किया जा रहा, तो सिख अपने आप छड्डेगा, अपने आप दूर होगा, कितने किसी ने खंडे की पौल चकनी, किहड़ा गुरु का सिंह सजेगा। सो इस तरीके दे कई चुनौतियां जो ने वह साडे सामने आ रही ने। अते फिर एक मैं फिर एक मिसाल दे देवां कि जो साडे ब्लू स्टार ऑपरेशन हो गया, दरबार साहब के उत्ते हमला होया, उस तो बाद एक रियूमर फैलती है, कहा जाता है कि संत बाबा जरनैल सिंह जिंदा ने।
हुण असी उस वेले इमोशनल होके इस चीज नूं सिर मत्थे मन लिया, लंबा समा कौम के अंदर एक भरम रखिया, लेकिन कभी असी एक खोज नहीं की, इहनूं लभिया नहीं, सोचिया नहीं कि भाई एक चीज महसूस की जाए कि इस गल नूं संगतां दे अंदर सिख कौम के अंदर फैलाया किसने सी। किते सरकार दा ही ध्यान कंडा नहीं सी कि भाई सिखां दा जो रोह है उसनूं शांत कर लिया जाए। साडे विच ही जो सी लोकी खड़े कर दिते गए जिन्होंने साडे उत्ते ही जिन्होंने जुल्म के खिलाफ जबान नहीं खोली, जिन्होंने सिख जो मानसिकता के उत्ते किए गए हमले के विरुद्ध जबान नहीं खोली, जिसने दरबार साहब दियां भरियां हुई लाशां दे नाल परिक्रमा जो सी उहदे उत्ते जबान नहीं खोली, जिन्होंने सरकार की उस वेले की एक बहुत वड्डी डिक्टेटरशिप अते अत दा जो जुल्म सी जो किसी डेमोक्रेटिक सेटअप के अंदर नहीं सी होना चाहिए उहदे विरुद्ध जबान नहीं खोली, लेकिन उसने रज के जो अपने सिख कौम के आगू सन या जो उस वेले दरबार साहब की रखवाली करने वाले सन उन्होंने रज के निंदिया। किसी ने यह जबान नहीं खोली कि 1982 तो लैके 84 तक जो आनंदपुर का मता या जो मोर्चा लगा उहदे विच किन्नी वार सरकार ने जो सी नानुकर की या फैसले के उत्ते आके जो भी किते टेबल के उत्ते गल मुकण ते आउंदी सी उत्थों जो सी पिछे हट जांदी सी उहदे उत्ते कोई गल नहीं, लेकिन अपनी कौम नूं अपने जो लोकी सन उन्हां नूं निंदण दे विच कोई जो सी कसर या कोशिश नहीं छड्डी। इहदे विच भी जो समय दियां एजेंसीज होंदियां ने सरकारां होंदियां ने उह इहनां दा इक हथ कंडा रहिंदा है। उस तों बाद जदों असीं देखदे हाँ कि साडी लीडरशिप जो सानूं इक वड्डा मसला अजोके समय दे अंदर बनिया है वह सानू सब तो वड्डा मसला जो है वह लीडरशिप का बनिया है। इस तो पहला जदों भी कोई सिख कौम नूं किते भी कोई मुश्किलात बनती सी कोई औखा समा आउंदा सी किते जुल्म दा झक्खड़ चुल्दे सन किते जुल्म दे तूफान चढ़दे सन तां घट तो घट सिख लीडरशिप जो सी वह भावें आपस दे विच कितने भी इखतलाफ क्यों ना रखदी होवे आपस दे विच कितने भी उहनां दे मतभेद क्यों ना होण वह सारे दे सारे एक थां कट्ठे हो जाते सन। साडे सामने जस्सा सिंह रामगढ़िया ते जस्सा सिंह आलूवालिया जी दियां मसालां ने कि भाई आलू जो जस्सा सिंह रामगढ़िया ने उहनां दी पंथ दे नाल दूरी बन गई समय दे हुकमरान दे नाल ने, लेकिन जदों देखिया मेरे गुरधाम दे उत्ते हमला है मेरे गुरु पंथ दे उत्ते हमला है उस वेले जिहड़ा मूंह सी उह मुड़ के दुश्मन वाल कर लिया, पिठ जो सी उह मुड़ के अपने भाइयां वाल कर लई, अपने गुरसिखां वाले पासिओं उस दुश्मन वाले पासे जूझ गए। उस वेले भावें मिसलां विच सन भावें किते भी सन लेकिन वह हमेशा पंथ दे भरे वास्ते पंथ नूं बचाउण वास्ते वह एकजुट हो जांदे सन, अपने तौर दे उत्ते उहनां दे अपने मतभेद रहिंदे सन लेकिन उहनां दा दुश्मन जिहड़ा सी उह सांझा हो जांदा सी। अज दे समें दे अंदर यह बहुत वड्डी घाट जो लीडरशिप दे अंदर देखण नूं आ रही है जिहदे कारण साडी लीडरशिप पहला तो वंडी पई है, दूजी अपने पंथ के विरोध में खड़ी होके दूजियां के हक में भुगत जाती है, फिर उहदा सब तो वड्डा कारण क्योंकि इस चीज़ नूं महसूस किया जाता है कि जितना मैं दूजियां के हक में भुगतांगा उतनी मेरी जो कुर्सी है वह पक्की हो जाएगी, तो फिर उसके कारण बहुत वड्डा जो नुकसान है वह इस करके हो रहा है। पहली गल कि लीडरशिप डिवाइडिड है, जिसने अगवाई करनी है नौजवानों को रस्ता दसना है जिन्होंने देख के अपना रोल मॉडल समझ के जो नौजवान है उसने अपनी कौम के भले वास्ते अगे आना है वह पहला आप ही डिवाइडिड है। उस चीज़ को देख के जो कौमी नौजवान ने वह मुख धारा तो दूर जा रहे हैं, वह महसूस कर रहे हैं भाई एक पासे एक कुरबानी वाला दूजे पासे दूजा कुरबानी वाला दोवे आपस के विरोध में खड़े हो गए हैं, तो खड़े करवा कौन रहे हैं लड़ा कौन रहे हैं लीडरशिप क्योंकि वह आप डिवाइडिड है वह आप जो है वटी हुई है। उस तो बाद जो असी लीडरशिप की अगली गल देखते हाँ टारगेटलैस है, इतना वड्डा घल्लूघारा होने तो बाद इतना वड्डा नुकसान होने तो बाद साडी लीडरशिप नूं हालां तक साडी लीडरशिप का निशाना स्पष्ट नहीं कि कौम नूं चढ़दी कला च किवें लैके जाना है, कौम की जवानी नूं किवें संभालना है, कौम की जवानी नूं पढ़िया लिखिया किवें बनाउणा है, किवें असीं विश्व पद्धर दे उत्ते अपने नौजवान नूं तैयार करना है खड़ा करना है, अपने नौजवान जो ने विश्व पद्धर दे उत्ते इन्हां नूं जो है कंपीटीशन विच तैयार करना है, विश्व पद्धर तां दूर रहा यह तो अपनी रियासती पद्धर दे उत्ते भी अपने नौजवानों नूं खड़े करन विच कंपीटीटिव बनाउण विच नाकामयाब हो गए ने। तो फिर तीजी गल जो इहदे विच आउंदी है वह है कि एक खुदगर्ज नहीं
पहले समय के अंदर सिख लीडरशिप जिहड़ी सी ओह कदी खुदगर्ज नहीं सी हुंदी। साडे सामने मिसाल है कि भाई सिख लीडरशिप जो सी ओह आपा वारन वाले हुंदे सन, आगू बनदा ही उही सी जिहड़ा कुरबानी वाला हुंदा सी, जबरदस्ती आगू बनाए जांदे सन। ते फिर ओह पंथ दे भले दे वास्ते उहनां दे अंदर इक जो सी ख्याल हुंदा सी कि मेरा पंथ जो है वह जीवित रहे। उन्होंने अंदर कभी यह नहीं सी मैं मेरा घर परिवार मेरी पार्टी, उन्होंने वास्ते पंथ अवल जो सी उन्होंने एक मुख निशाना सी। पर अजोके समय के अंदर वह जो साड़ी लीडरशिप है वह वटी पई है। हुण इस लीडरशिप को सेध कित्थों लैनी सी? यह लीडरशिप मुड़ के एक थां ते आ किवें सकती है? इन्हां नूं पुरातन इतिहास पढ़ना पवेगा। और पुरातन इतिहास के अंदर सब तो वड्डी साडे कोल जो मसालां ने ਉਹ ਇਹ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਪੰਜ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਗੁਰਮਤਾ ਕਰਨ ਦਾ ਢੰਗ, ਬੈਠ ਕੇ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਕਰਨ, ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਸੀ ਮਤਭੇਦ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੁਲਾਉਣ ਦਾ, ਜੋ ਹੈ ਘਟਾਉਣ ਦਾ, ਮਿਟਾਉਣ ਦਾ ਢੰਗ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਪੰਜ ਸਿੰਘ ਜੋ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਆਪਣਾ ਕਿਰਦਾਰ ਜੋ ਨਿਭਾਇਆ ਹੈ। ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਜੋ ਪੁਰਾਤਨ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹੀਏ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮੁਖੀ ਸਿੱਖ ਰੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਾਂ ਨੇ। ਪੁਰਾਤਨ ਜੋ ਨੇ ਚੌਥੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੱਕ, ਉਹ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਮੁਖੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਘੱਟ ਲੱਭਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਨਾਂ ਮਾਤਰ ਨੇ ਲੱਭਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪੰਜਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਪੰਜ ਜੋ ਮੁੱਖ ਸਲਾਹਕਾਰ ਸਨ, ਜਿਹੜੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮਸਲੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਸੀ, ਜੋ ਸਮੇਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਸਨ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜ਼ਰੂਰ ਬੈਠ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰਕੇ ਨੀਤੀ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਧਰਮ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੀ ਉਸਾਰੀ ਸੀ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਦੀਨ ਦੁਖੀਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੜਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਸੀ, ਜਾਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਦਾ ਜਵਾਬ ਕਿਵੇਂ ਦੇਣਾ, ਉਹਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਅਹਿਮ ਭੂਮਿਕਾ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਵੇਲੇ ਭਾਈ ਬਿਧੀ ਚੰਦ ਜੀ, ਭਾਈ ਜੇਠਾ ਜੀ, ਭਾਈ ਲੰਗਾ ਜੀ, ਭਾਈ ਪਿਰਾਣਾ ਜੀ ਤੇ ਭਾਈ ਪੈੜਾ ਜੀ, ਇਹ ਪੰਜ ਜੋਣੇ ਨਾਮ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਪੰਜ ਮੁਖੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜੋ ਸਨ ਉਹ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਫਿਰ ਨੌਵੇਂ ਗੁਰਦੇਵ ਦੇ ਵੇਲੇ ਫਿਰ ਪੰਜ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਜੋ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਭਾਈ ਮਤੀ ਦਾਸ ਜੀ, ਭਾਈ ਸਤੀ ਦਾਸ ਜੀ, ਭਾਈ ਦਿਆਲਾ ਜੀ, ਭਾਈ ਉਦਾ ਜੀ, ਭਾਈ ਗੁਰਦਿੱਤਾ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਇਹਨਾਂ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੇ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ, ਕੌਮ ਦੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਹਿੱਤ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮੁਸੀਬਤਾਂ, ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਤੇ ਜੇਕਦੇ ਤੀਜੀ ਅਸੀਂ ਮਿਸਾਲ ਲਈਏ ਤੇ 1699 ਦੀ ਵਿਸਾਖੀ, ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਪੂਰੇ ਅਖਤਿਆਰ ਪੰਜ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੇ, ਆਪ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬੀਰ ਆਸਨ ਹੋ ਕੇ ਖੰਡੇ ਦੀ ਪੌਲ ਮੰਗੀ, ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਘਟਨਾ ਸੀ ਕਿ ਗੁਰਸਿੱਖੋ ਕੋਈ ਵੀ ਸਮਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬਣੇਗਾ, ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਬੈਠ ਕੇ, ਹੁਣ ਸਾਰੀ ਕੌਮ ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੇ ਬੈਠ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਸਾਰੀ ਕੌਮ ਇੱਕ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਕੁਝ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਬੈਠਣਗੀਆਂ, ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਬੈਠਣਗੇ, ਆਖਿਰ ਪੰਜ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਗੁਰਮਤਾ ਜੋ ਹੈ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਹੋ ਕੇ ਕੌਮੀ ਏਕਤਾ ਜਾਂ ਕੌਮ ਨੂੰ ਅਗਵਾਈ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸੁਚੱਜੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਜੋ ਹੈ ਉਸਦੀ ਚੋਣ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਗੜੀ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ, ਕਿਵੇਂ ਉੱਥੇ ਪੰਜ ਸਿੰਘ ਜੋ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਅਹਿਮ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾ ਲਈ। ਉਸ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਗੜੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਗੜੀ ਛੱਡਣ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੀ ਲੋੜ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਛੱਡ ਨਹੀਂ ਸਨ ਰਹੇ, ਹੁਕਮ ਲਾਗੂ ਕਰਕੇ ਚਮਕੌਰ ਦੀ ਗੜੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਛੁਡਵਾ ਦਿੱਤੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਲੀ ਅਸੀਂ ਮਿਸਾਲ ਦੇਖੀਏ ਤੇ ਜਦੋਂ ਨਵਾਬ ਕਪੂਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਨਵਾਬੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਨਕਾਰ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਨਵਾਬੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਰਤ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਮੈਂ ਨਵਾਬੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਪੰਜ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਗੁਰਮਤਾ ਕਰਕੇ ਹੁਕਮ ਲਾਗੂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਥ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਵਾਬੀ ਲੈਣੀ ਪਵੇਗੀ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰ ਵਾਲਿਓ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੇਰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਘੋੜਿਆਂ ਦੇ ਤਬੇਲਿਆਂ ਦੀ ਜੋ ਸੇਵਾ ਹੈ ਉਹ ਨਾ ਲਈ ਜਾਵੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਅਗਲਾ ਇਤਿਹਾਸ, ਜਦੋਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ 1783 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਿੱਲੀ ਤਖ਼ਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਮਿਸਲਾਂ ਨੇ ਬੈਠ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕੀਤਾ। ਫਿਰ ਉਸ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਹਮਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਸ਼ਾਹ ਆਲਮ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਹਰਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ ਤਖ਼ਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਜੋ ਸੀ ਉਹ ਪੰਜ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੱਸਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਲੂਵਾਲੀਆ, ਜੱਸਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰਾਮਗੜੀਆ,
बघेल सिंह जी, जथेदार हरी सिंह जी, ते जथेदार बचित्र सिंह जी। ये सानू इत्थों सेध लभ सकदी है कि जे किते अज साडी लीडरशिप कौम दे वास्ते घातक है, कौम नूं सुचज्जी अगवाई नहीं दे सकदी, तां जे किते पुरातन इतिहास तों सेध लई जा सके तां फिर ये लीडरशिप मुड़ के रस्ते ते आ सकदी है या नवी लीडरशिप तैयार कीती जा सकदी है। गुरु प्यार वालिओ, अगे जदों असीं चुनौती की गल करदे हां ते गौरमेंट की पॉलिसीज जो होंदियां ने ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਾਈਨੋਰਟੀਜ਼ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਮਤੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੋਲਰਾਈਜੇਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੋਟਾਂ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੋਟ ਬੈਂਕ ਜੋ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਰਾਜ ਭਾਗ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਸਤੇ ਮੁੱਖ ਜੋ ਸੜਕ ਹੈ ਉਹ ਵੋਟ ਬੈਂਕ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਪਾਲਿਸੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਮਤੀ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਚੁਣੌਤੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਮਾਈਕਰੋਸਕੋਪਿਕ ਜੋ ਮਾਈਨੋਰਟੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਸਮਤੀ ਦੀਆਂ ਜੋ ਨੀਤੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਿਰੁੱਧ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਮਾਈਨੋਰਟੀਜ਼ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਰਹਿਣਗੀਆਂ। ਤੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਮਾਈਕਰੋਸਕੋਪਿਕ ਮਾਈਨੋਰਟੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਖਿਲਾਫ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੋਈ ਵੀ ਪਾਲਿਸੀ ਜੋ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈ ਜਾਂਦੀ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਭਾਵੇਂ ਧਾਰਮਿਕ ਸਿਧਾਂਤ ਕੁਚਲੇ ਜਾਣ, ਭਾਵੇਂ ਸਾਡੇ ਹੱਕ ਕੁਚਲੇ ਜਾਣ, ਕੋਈ ਵੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸੇ ਪਾਲਿਸੀਜ਼ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੋਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਪਾਲਿਸੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਵੋਟ ਬੈਂਕ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਮਸਲਾ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਵੀ ਜੋ ਹੈ ਸਰਕਾਰੀ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਲੱਭਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੱਖਪਾਤ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ, ਤੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਅਨਇੰਪਲਾਇਡ ਹੈ, ਬਹੁਤੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਨੌਜਵਾਨ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਡਿਪਰੈਸ ਹੁੰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਫੌਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਭਰਤੀ 33% ਸੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਰੇਸ਼ੋ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਆ ਕੇ 2% ਦੇ ਉੱਤੇ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਉਹ ਜੋ 2% ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਖੜਾ ਕਰਨਾ, ਇਹਦਾ ਭਾਵ ਕਿ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਦੀ ਜੋ ਇੰਡਸਟਰੀ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਇੰਡਸਟਰੀਜ਼ ਨੇ, ਜੋ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਏਰੀਆਜ਼ ਨੇ ਜਾਂ ਇੰਡਸਟਰੀ ਕਿਤੇ ਲਗਾਉਣੀ ਹੈ ਉਹਦੀਆਂ ਵੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਸਰਕਾਰਾਂ ਤੋਂ ਲੱਭਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ, ਆਪਣੀ ਜੋ ਕੌਮ ਹੈ ਉਸ ਤੇ ਆਗੂ ਇਤਨੇ ਸੁਚੇਤ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਕਿਤੇ ਸਾਂਝ ਬਣਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦਾ ਪੈਸਾ ਲਗਾ ਕੇ ਕੌਮ ਦੀਆਂ ਕੋਈ ਵੱਡੀਆਂ ਇੰਡਸਟਰੀਜ਼ ਖੜੀਆਂ ਕਰ ਲੈਣ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਔਰ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਜੋ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬਾਹਰੋਂ ਲੇਬਰ ਲਿਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਇੰਡਸਟਰੀਜ਼ ਫੈਕਟਰੀਜ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜੋ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਸਿੱਖ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਉਸ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਦੂਰ ਰੱਖਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬਹੁਤੀ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਜੋ ਸਾਡੇ ਏਰੀਆਜ਼ ਨੇ ਜਾਂ ਇੰਡਸਟਰੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾਨ ਪੰਜਾਬੀ ਜਾਂ ਨਾਨ ਸਿੱਖਸ ਜੋ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵਿਉਂਤਬੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਕਦੇ ਇਹ ਅਨਇੰਪਲਾਇਡ ਰਹਿਣਗੇ, ਇਹ ਜੋ ਨੇ ਇਕਨੋਮਿਕ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀਕ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਇਕਨੋਮਿਕ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਕੁਦਰਤੀ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਆਪਣੀ ਉਧਰ ਪੂਰਤੀ ਵਾਸਤੇ, ਪੇਟ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਯਤਨਸ਼ੀਲ ਰਹਿਣਗੇ। ਇਸ ਪਾਸੇ ਵੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਸੋਚਣਾ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਜੋ ਇਸ ਪਾਸੇ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜੋ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਜੋ ਹੈ ਕਾਬੂ 'ਚ ਕਰ ਸਕੀਏ, ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਬੂ ਪਾ ਸਕੀਏ, ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜੋ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਜੋ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਭੇ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਏ ਜੋ ਨੇ ਉਹ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਭਲੇ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਲਾਣੇ ਵੀ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਤਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਰਬਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਜੋ ਹੈ ਉਸ ਦੀ ਬਰਬਾਦੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਆਪਣਾ ਨੌਜਵਾਨ ਰੁਲ ਜਾਵੇ, ਆਪਣਾ ਨੌਜਵਾਨ ਕੌਮ ਤੋਂ ਬੇਮੁੱਖ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਡਿਪਰੈਸ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਜਾਂ ਅਨਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਦੇ ਕਾਰਨ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਝੁੱਕ ਜਾਵੇ, ਜਾਂ ਉਹ ਆਪਾਂ ਹੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਦੇ ਡਿਪਰੈਸ ਹੋ ਕੇ ਕਿਤੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਸਰਕਾਰੀ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਪਾਲਿਸੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈ ਮਾਈਨੋਰਟੀਜ਼ ਦੇ ਕੋਲ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਉਹਨੂੰ ਖੋਹ ਲਿਆ ਜਾਵੇ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਖੋਹਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜੇ ਕਿਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਕਾਨੂੰਨ ਹੀ ਐਸੇ ਬਣਾ ਲਓ ਕਿ ਉਹਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਉਹਦੀ ਨਾ ਰਹੇ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਖੋਹ ਲਓ। ਜੇ ਕਿਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਮਾਰਸ਼ਲਟੀ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਫੀਲਡਸ ਤੋਂ ਹੀ ਦੂਰ ਕਰ ਦਿਓ ਜਿੱਥੇ ਉਸਦੀ ਮਾਰਸ਼ਲਟੀ ਜੀਵਿਤ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਉਹਦੀ ਮਾਰਸ਼ਲਟੀ ਮੁੱਕ ਜਾਵੇਗੀ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਮਾਰਸ਼ਲਟੀ ਜੋ ਹੈ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਵੇਗੀ। ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੇ ਕਿਤੇ ਉਸਦਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਤੀ ਸਮਰਪਿਤ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਇਤਿਹਾਸ ਪ੍ਰਤੀ ਸਮਰਪਿਤ ਹੈ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਭੁਲੇਖੇ ਖੜੇ ਕਰ ਦਿਓ। ਆਪਣੇ ਆਪ ਜੋ ਹੈ, ਕੌਮ ਜੋ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਭੁਲੇਖਿਆਂ ਵਿੱਚ ਆਏਗੀ, ਵੰਡੀ ਜਾਵੇਗੀ,
साहित्यक तौर के उत्ते इन्हों वंड दिओ, इन्हों शरीरक तौर के उत्ते वंड दिओ, इन्हों सिद्धांतक तौर के उत्ते वंड दिओ। ये वंडे हुए अपने आप कमजोर हो जाएंगे। सो वह खेड भी साढ़े नाल खेडी जा रही, साढ़े नाल उस खेड का भी अज असी देख रहे हैं किन्ना वड्डा नुकसान हो रहा है। असी आपस में ही उलझे पे हाँ। कोई एक बंदा किसी एक सिद्धांत की गल करता है, चार वो विरुद्ध खड़े हो जाते हैं, धड़ा खड़ा हो जाता है। तो रोजाना नवे तो नव धड़ा पोलीटिकली भी वंडे जा रहे हैं, साहित्यक तौर के उत्ते भी वंडे जा रहे हैं। हर पक्ष तो असी जो है रोजाना वंडे जा रहे हाँ। अते एदे नाल जो साडिया विरोधी जो धिर ने उन्होंने कामयाबी मिल रही है। वो कामयाबी किवें है कि सब तो वड्डी गल है डेमोक्रेटिक सैटअप के अंदर सिरां की लोड़ पैंदी है, डेमोक्रेटिक सैटअप के अंदर पापूलेशन की लोड़ पैंदी है। तो असी अपनी जो पापूलेशन है उसनों वधा नहीं सके, उसनों असी साडा जो ग्राफ है वह वध्या नहीं, वह डीक्रीज हो रहा है, वह घटता जा रहा है। एक सेंसस के मुताबिक इस्लाम जो सी वह एक इलाके की खास करके जो सी जो अज तो 10-12 साल पहला कित एक जो सी रिसर्च की गई, इस्लाम जो सी वह 25% वध्या सी एक पार्टिकुलर टाइम के अंदर, 25% मतलब 100 तो 125 हो गए। हिंदू जो सन वह लगभग 13% वध गए, 100 तो 113 बढ़ गए। तो जिथे सिखा की गल सी वह लगभग 1.5 तो 2% या 2.5% वध रहे सन। ये तो भाव यह है कि पापूलेशन दे विच साडी बहुत वड्डा डीक्रीज आया है। एक तो असी जो है वह डीक्रीज होए हाँ, दूजी गल जो साडे नाल खेडी गई वह यह सी कि सिख नौजवान नूं सिखी तो दूर किया जाए, ये हथ दे विच कैंची दे दित्ती जाए, ये अपने आप पतत हो जाएगा। एक पीढ़ी पतत अगली पीढ़ी दे विच वह बहुत समति दे विच ही गुम हो जाएगा, उहनूं अपनी जो है पहचान ही नहीं रहेगी कि मैं सिख हाँ। दूजा वड्डा तरीकाकार यह अपनाया गया। तीजा जो तरीकाकार है वह तड़ा तर साडी कन्वर्शन है। अते देखो असी सुचेत नहीं हुए, असी अपनिया ही गल्लां दे उत्ते क्रिटिसिजम शुरू कर दिता, असी अपने गुरु पातशाह दे उत्ते ही शक शुरू कर दिता, ये हो सकता है ये नहीं हो सकता है। सानू शरदालु बनना सी ना शरदा उल्लू बनना सी ना शंकालु बनना सी। असी ऐसे राह दे उत्ते तुर पे कि लोगों ने अपनी जो मिट्टी सी वह सोने के भाव विच दित्ती, अपना पित्तल सोने के भाव विच दित्ता। असी अपने सोने नू भी लोहे ते पित्तल दे पानी वेच सके। साडे कोल समर्थ गुरु सन, साडे कोल समर्थ गुरु हन, साडे कोल इतिहास है, इतना वड्डा साडा अमीर विरसा है। सिख तरातर सिखी तो दूर जा रहा है। दूजे पासे चलाक एजेंसीज की कर रही ने कि सिख नौजवान पतत हो रहा है ते सिखां दी पापूलेशन घट रही है। सिख नौजवान दस्तार बन के कोई समा सी कि क्रिश्चन पंजाब की धरती के उत्ते पंचम गुरदेव नू लाहौर की धरती के उत्ते मनुखता की सेवा करदे आ ये पुछदे सन ये कौन ने, कोड़ियां दी पत साफ कर रहे ने ते इन्हां दे चरणां दे उत्ते दुनिया मत्थे टेक रही है। जवाब मिलिया सी कि गुरु अर्जन पातशाह सिखां दे पंजवें गुरु ने, तां उह क्रिश्चन ये कहंदे सन कि जदों तक ये धर्म इस धरती ते है कोई दूजा धर्म नहीं फैल सकता। कमाल की गल सी। ते अज उन्होंने एक तरीकाकार लभ लिया, उन्होंने व्यंतबंदी की कि सिख नूं दस्तार समेत क्रिश्चन बना लो, इहनूं दस्तार ना उतरवाओ, इहनूं दस्तार समेत बनाओ, ये आप होरां नूं फड़ के लाएगा। हुण असीं देख रहे हां उह ककारां समेत भी बना रहे ने, लेकिन वह उन्हां दा एक तरीकाकार है, उन्हां दी एक व्यंतबंदी है। असीं इतने कमजोर पै गए हाँ कि असीं उस व्यंतबंदी का मुकाबला नहीं कर सके, असीं उस कन्वर्शन नूं रोक नहीं सके। उस पासे साडे उपराले नहीं, तड़ा तड़ साडा कौमी सरमाया, क्योंकि यह गल दसी जा रही है भाई सिख जरा इकनामिकली वीक है उत्थे जा रहा है। आने वाले समय में जरूरी नहीं इकनामिकली वीक ही जाए, वह किसी को तनाड़ पुरश करके खरीद के भी बना सकते हैं। मैं इस गल के भी हक में नहीं कि भाई जरा पैसों की लालच के उत्ते जा रहा है, कल उसको किसी दूजे पासों पैसे फालतू लगे उधर चला जाएगा। लेकिन एक गल तो सोचने वाली है कि सिख जा क्यों रहा है। जरा गुरु पातशाह तो दो समय का प्रशादा मंगता सी, 6 महीने बाद एक गल दे विच कुर्ती मंगदा सी ते आपा कुर्बान कर दिंदा सी, मैदाने जंग दे अंदर जूझदा सी, दिन ते रात जो सी ओ जुल्म दे तूफान दे विच पिसदा सी। अज ओ सिख अपने रस्ते दे अंदर, सिक्खी दे रस्ते दे अंदर इकनामिकल पोजिशन नूं क्यों कमजोरी समझ के जा रहा है। ते जे कदे इहो कमजोरी है समझ भी लईए तां फिर जो असीं करोड़ां अरबां रुपए सड़कां दे उत्ते खर्च रहे हां ते ओ पहलां अपनी कौम दे भले दे उत्ते क्यों नहीं लग रहे।
उसनों उत्थे क्यों ना लाया जावे। एक वड्डी चुनौती है कि साड़ी पापुलेशन जो है वह डिक्रीज हो रही है अते एदे नाल सानू साड़ी आइडेंटिटी नू खतरा है। पहचान जेकर पापुलेशन घट रही है बहुत समति दे विच मत कम होंदे आ कोई ज्यादा समा नहीं लगता। वो आइडेंटिटी जो साड़ी है चाहे वह साड़ी फिजिकल आइडेंटिटी है चाहे साड़ी साहित्यक आइडेंटिटी है चाहे साड़े सिद्धांतों की आइडेंटिटी है चाहे साड़े गुरतावान की आइडेंटिटी है वह सारी की सारी आइडेंटिटी जो है वह खतरे के विच है वह स्टेक के उत्ते है वह जो है हर पल वह साड़ी आइडेंटिटी कमजोर हो रही है। वो सिक्योरिटी की प्रॉब्लम है। सिक्योरिटी के विच असी साडे कस्टम्स ने साड़ी ट्रेडिशंस ने साड़ी जो अपने जान माल है ये सारी की सारी सिक्योरिटी जो है इसनू बहुत वड्डा खतरा लग गया ये इनसिक्योर हो गई। वजह कि साढ़े को गिनती घट है। जे कि साड़ी गिनती बराबर हो गिनती ज्यादा हो कुदरती तौर के उत्ते सानू जो है वह महफूज असी महसूस करिए ते जदों जदों पापुलेशन घटती है तो आस्ता आस्ता करके वह कोमा स्पीशीज जो ने खत्म हो जाती ने एक्सटिंक्ट हो जाती ने। फिर अगली गल है कि जो इक्विटी उइयो गल आ गई कि साढ़े जो फंडामेंटल राइट्स ने वह भी सानू उदों ही लभणगे जो साडे कोल ताकत होगी साड़ी पापुलेशन ज्यादा तो ज्यादा होगी। लेकिन उस पासे भी कोई वड्डा ध्यान नहीं दिता जा रहा। अगली गल है कि जो साडा विरोधी है उसने बड़े तरीके दे नाल साडे नौजवानों दे विच जो नशा है वह पा दिता। तुसी पिछे देखिया होगा कि मुंबई दे विचों वड्डी एक खेप पकड़ी गई तो वह खेप पंजाब वास्ते आ रही सी। एक किसी रिसर्च स्कॉलर ने अज तो 30 साल पहला सुचेत किया सी इंडियन एक्सप्रेस की हैडलाइन सी कि पंजाब की मार्शलिटी जो है उसनू जान बुझ के नशिया विच गलतान करके खत्म करने का यतन किया जा रहा है। उसने अवेयर किया सी कि जिहड़े लोकी ये खेड खेड रहे ने वो एक गल महसूस कर लैन कि सिक्स आर द स्ट्रांग आर्म ऑफ इंडिया। अगर जे कदे तुसी इन्हां दी मार्शलिटी नू ड्रग्स के नाल नशिया के नाल खत्म करोगे आने वाले कल दे विच तुहाडे देश वास्ते भी बहुत वड्डा खतरा बनेगा। पर शायद कि कोई जो एजेंसीज ने या वो लोकी जिहड़े सिक्खी सरूप नूं अपना चाहुंदे ने वो इत्थे तक भी तैयार ने कि भई इन्हां दी जवानी नशियां च खत्म हो जाए गलतान हो जाए। बहुत फैक्टर ने एक फैक्टर असीं पहलां कर चुके हां कि सिख डिप्रैस है नौजवान उहदे कोल इंप्लायमेंट नहीं है उस दे नाल जो है वह अपने आप को जो इनसिक्योर फील कर रहे हैं तो नशियां विच गलतान है। दूजे पासियों वह एजेंसीज ने जो ये नशा मुहैया करवा रही ने अज असी देख रहे हैं कि हर तकरीबन चौथे अठवें घर के बजुर्ग माता पिता के मोढ़ियां के उत्ते नौजवानों दी लाशां जा रही ने। और यह जो ड्रग मेनेंस है यह जो ड्रग जो नशियां का एक तरीकाकार अपनाया गया है इस दे नाल आने वाले समय के अंदर एक तो जवानी खत्म हो रही है सिख इकनोमिकली वीक हो रहा है। पहला नशा शराब का सी या कोई और छोटे मोटे नशे सन सस्ते सन अज जो नशा है चिट्टे का दसिया जा रहा बहुत महंगा है। बड़ी सोच समझ के नाल स्कूलों कॉलेजों के बार छोटिया छोटिया पूड़ियां बना के दिता जा रहा है। वड्डे वड्डे जो अच्छे स्कूल ने उन्हां दे बार इस नशे का व्यापार है कि जिहड़े वड्डे अमीर घरां दे बच्चे ने उहदे विच खचत हो जाणगे खपत हो जाणगे कल आने वाले समय च अपना सब कुछ वेचणगे अपनी जिंदगी खत्म करनगे। ते दूजे पासिओं जो रिसर्च है वह दस रही है कि इत्थे जवानी के नशियां विच गलतान होण दे नाल साडी जो जनरेशन है वह भी घट रही है क्योंकि इन्हां दे अंदर बच्चे पैदा करन दी जो ताकत है वह भी घटती जा रही वह भी जो ने इफेक्टिव होंदे जा रहे हैं। फिर उस तो बाद जो असी अगली गल देखते हाँ कि सानू एक वड्डा खतरा साडे लिटरेचर के उत्ते हमला है। जिवें वीर जी ने भी एक दिन गल की सी कि दरबार साहब के उत्ते हमले तो बाद सिख रैफरेंस लाइब्रेरी का सारा माल असबाब साडा पुरातन इतिहास पुरातन ग्रंथ साडे पुरातन लिटरेचर को बंद करके जो समय की सरकार सी लै गई तो फिर अग ला के साबित किया गया कि रैफरेंस लाइब्रेरी सड़ गई सी। तो वास्ते एक वड्डा असी संघर्ष जो है साढ़े आगुआ ने लड़िया कि साडा सारा लिटरेचर वापस किया जाए। मैं वीर जी की इस विचार नाल भी सहमत हाँ कि शायद हुण अगर वह लिटरेचर सानू लभेगा उहदे अंदर बहुत वड्डी मिलावट होगी वह एक वक्री गल है। लेकिन दूजे पासे असी यह देख रहे हाँ कि साड़ी जो हालात ने कि असी इतने बेखबर हाँ जिसनों जो आ रहा है वह साडे धार्मिक सिद्धांतों के खिलाफ लिख रहा है या अपनी मर्जी के नाल जो इतिहास वह साडे सामने परोसिया जा रहा है चाहे वह सोशल मीडिया के उत्ते परोसिया जा रहा है चाहे वह साडे सामने लिखती रूप के परोसिया जा रहा है। पहला किताबों के लिखा जाता सी हर बंदा किताब नहीं सी पढ़ता लेकिन अज जो सोशल मीडिया के उत्ते
साडे इतिहास नूं विगाड़न दा यतन कीता जा रहा है। हर व्यक्ति सोशल मीडिया पढ़ रहा है, हर बच्चा सोशल मीडिया दे नाल जुड़िया है, जो साडी मानसिकता दे अंदर साडी सोच दे अंदर ओ जो खराबियां पैदा करन दा यतन कीता जा रहा है, जिहदा बहुत वड्डा नुकसान साडी कौम नूं होण वाला है। असीं दुश्मन दे विरुद्ध सिर जोड़ के बैठ जांदे सां, आपसी मतभेद भुल के, लेकिन अज जे कदे मैं किसी दे नाल जुड़िया हाँ, जो पोस्ट उन्हें पा दित्ती, किसी दूजे ने कह दिता ये गुरमत के अनुसार नहीं या ये इतिहास के अंदर कोई हवाला नहीं, ये किसी की मन कटता है, तो मैं अपने उस लिखण वाले के हक में खड़ा हो जाऊंगा, अपने नाल चार लैके खड़ा हो जाऊंगा, एक नवा धड़ा तैयार कर लाँगा। इस तरीके की वंड पै रही है, साडे लिटरेचर के अंदर मिलावट की जा रही है, ताकि साडी जो निरालापन है इस नूं खत्म किया जा सके। फिर निराशा विच आई हुई कौम का नौजवान वो अज माइग्रेशन कर रहा है। अज असी देख रहे हाँ कि साडा मुढ़ जो है, साडा जो तुरा है वह पंजाब है, पंजाब वसदा गुरां दे नां ते, लेकिन सिख नौजवान उस नूं सही सेध ना मिलन कारण अज दा सिख नौजवान जदों वो देख रहा महसूस कर रहा है कि मेरा फ्यूचर डार्क विच है, ना सरकार कुछ सोच रही है, ना मेरी कौम के आगू मेरे वास्ते कुछ सोच रहे हैं, तो वह तरा तड़ विदेशों वल जा रहे हैं। तो दूजे पासे मैं किसी का लिखिया पढ़ रहा सी, एक या दो बच्चे साड़े घरां दे विच असी अपनियां जमीना जायदादा उन्होंने हवाले कर रहे हाँ, जिहड़े बेईयां दे पांच पांच छे बच्चे, कहन लगा ठीक 10 साल के बाद साड़ी जो पंजाब के अंदर जो साड़ी पापूलेशन है वह बिल्कुल घट जाएगी। तो मैं तो महसूस करता हाँ कि जे कदे साढ़े पंजाब दे अंदर सिक्खी नूं ढा लगेगी, जे कदे पंजाब साडा जो है वह कमजोर पै जाएगा, उत्थे सिक्खी कमजोर हो जाएगी, असी बाहर जितने मर्जी तकड़े बैठे होइए, साडा मुढ़ साडा तुरा पंजाब है, असी बाहर वाले भी ज्यादा देर तक अपने आप नूं संभाल नहीं सकांगे। इसे करके दुश्मन का सब तो वड्डा तरीका ही हो रहा है कि वह सप्लाई लाइन, लाइफ सप्लाई लाइन जिहड़ी होगी या जो हैडक्वाटर होगा उसे हमेशा तबाह करता है। फिर उन्होंने पता है जो हैडक्वाटर तबाह कर दिता, जो सप्लाई लाइन कट दी, ये अपने आप सरेंडर कर जाएंगे, अपने आप खप जाएंगे। यही तरीकाकार जो साड़ी सरकार है उसने या साडे विरोधियों ने चुनिया है, तो असी जो है उस जाल के खुद ब खुद फस रहे हैं। पंथ वल दियां आवाजा जरूर ने, रौला जरूर पै रहा है, हर आगू अपने आप को पंथक साबित करने का यतन कर रहा है। सिख कौम के प्रचार प्रसार वाल कोई ध्यान नहीं, कोई समा सी पीड़े, फिर उस तो बाद मसंद प्रथा, गुरु पातशाह ने की ढंग अपनाए कि सिक्खी फैल जाए, पर असी सुकड़ते जा रहे हाँ। गुरु प्यार वाले हो, यह समा जो है इस वेले सिर जोड़ के बैठन का सी, लेकिन इतने सिर जोड़न की थान के उत्ते जो सिर ने इन्हों का खिलार पा दिता गया, दूर दूर हो गए ने। सिख जो साड़ी जनरेशन है, साढ़े जो बच्चे ने, वह अपने तौर के उत्ते महसूस कर रहे हैं कि असी लावारस हाँ, साड़ी कोई संभाल करने वाला नहीं, सानू कोई पकड़न वाला नहीं, सानू कोई सेध देने वाला नहीं। तो फिर दूजे पासियों जो दूजिया ताकतां ने वह साडे मजाक उड़ा के साडे नौजवान की मानसिकता जो है वो अंदर हीन भावना पर रहे हैं। तुसीं देख लो, यह कल का बयान है किरण बेदी का। किरण बेदी IPS ऑफिसर है, कई बार असीं कहिंदे आ भारत की पहली IPS है, नहीं बिल्कुल झूठ है, पहली IPS महिला यह नहीं, पहली IPS जो महिला है वह बीबी सुरजीत कौर सी, जिसने IPS क्लीयर किया सी, वह पहला वह सन, गल वक्री है, उन्होंने एक्सीडेंट के विच मौत हो गई सी, लेकिन IPS ऑफिसर होने वाली एक लेडी क्या वह इतनी गैर जिम्मेदार है कि किसी पब्लिक प्लेटफॉर्म के उत्ते वह ये गल कहती है कि 12 बज रहे, तो फिर कहती है भाई सिख विच बैठे ने कोई, वो सरदार जी बैठे ने, भाव ये जान बुझ के छड़ी जाती है। गल ये एक तरीकाकार है, छड़ दियो, डिबेट होएगी, शोर पवेगा, सिख नौजवान झूरेगा, सिख नौजवान अपने आप को जो है इनफीरियर महसूस करेगा, किसी थान के उत्ते फिर आपसी सिख भी डिबेटा चुलझणगे, कुछ सिख वो पासे कहणगे कोई वड्डी गल नहीं, कुछ कहणगे नहीं जी हो गई, कॉलेजां यूनिवर्सिटी दी डिस्कशन आएगी, इन्हां दे विच धड़ा तैयार हो जाए, तो कुछ अपने आप दे विच इनफीरियर महसूस करनगे, भाई असीं मजाक दे पात्र हाँ। गुरु प्यार वाले हो, यह जान बुझ के ये चीज़ा कीतियां जा रही ने, पर इन्हां दे विरुद्ध दे विच खड़े होण वास्ते साडे कोल कोई जो है तरीकाकार नहीं, असी कोई व्यंतबंदी नहीं कर सके। तो फिर उस तो बाद अज जो सानू लोड़ है, मैं बेनती करांगा कि जिथे जिथे भी सिख बैठे ने, मैं एक दिन सुन रहा सी
एक माता जी का इंटरव्यू सी, पांच परिवार के मैंबर शायद ने पहला भी गल की, पांच परिवार के मैंबर शहीद हुए, बहुते परिवार ने जिन्हें पांच पांच छे छे मैंबर शहीद हो गए साढ़े संघर्ष। उन्होंने तो प्रेस रिपोर्टर पूछ रहा है तुहाडा गुजारा किवें चल रहा है, तो कह रहे थे मैं अगे पिछे लोगों के घर च काम करके गुजारा कर रही हूँ। उन्होंने कहा दसो तुहानू किसी ने मदद की, तो उन्होंने नाम विच जवाब सी, उन्होंने कहा दसो तुहाडे मन के अंदर किसी किस्म का खदशा है कि तुहाडियां बच्चियां ने जिहड़े शहीद होने उन्होंने गलत राह चुनिया सी? कहन लगी नहीं, उन्होंने पंथ के वास्ते कुरबानी की है, वह गुरु के सन, गुरु ने अपने लाल वारे, जे कि साढ़े भी वारे गए कोई गल नहीं। उन्होंने तो एक सवाल आखिर पूछा गया कि तुम की महसूस करते हो, तुम की सुनेहा देना चाहते हो? कहन लगे मैं अपनी कौम को यह सुनेहा देना चाहती हाँ मेरे जे पोते ने कि भुखे ना रह जा, लोकी ताना ना मारन, ये अरदास करो मैं इन्हों का पेट भरन के काबल रहा, कि कोई कल ताना ना मारे कि पंथ वास्ते जूझे सन अज भुखे विलक रहे ने। गुरु प्यार वाले मैं उस दिन जो पंजोली जी ने जनरल सकत्र श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के सकत्र ने, मैं उन्होंने टैलीफोन किया कि असं इन्ना तो कर सकते हाँ कि पिंड के किड़े किड़े इलाके चो कि कुरबाणी वाले परिवार किड़े शहीद जिन्हों का सब कुछ खत्म हो गया, आखिर उन्होंने गुरु घर जो गुरु घर ने उन्होंने इलाकों के उइयो एक एक दो दो चार चार परिवार जो ने उन्होंने सार लै लैन, उन्होंने ही पेट भर देन, उन्होंने ही सिर जो है ढकण के वास्ते चिथां लभ जाए, तो फिर असी महसूस करांगे कि कौम सुचेतक है। पर उस पासे गल बनती नहीं, सानू कोशिश करनी चाहिए है कि असी अच्छे तो अच्छे स्कूल देइए। अज डिस्क्रिमिनेशन है सिख बच्चों के नाल चंगिया स्कूलों के अंदर, पहला तो एडमिशन नहीं दिती जाती, जो एडमिशन दिती जाएगी उत्थे एकदम शर्त रख दी जाएगी तू पग नहीं बन के आ सकता, यह किरपान पा के नहीं आ सकता, यह कड़ा पा के नहीं आ सकता, ये नहीं कर सकता, ये वो नहीं कर सकता। जिस कौम के कोल अरबा रुपए हर साल सड़कों के उत्ते दुनिया को लंगर छकाने वास्ते ने, छबीला लाने वास्ते ने, लानिया चाहिए ने, छकाना चाहिए, पहला वह कौम अपने बच्चों के वास्ते वधिया स्कूल तैयार कर ले जिथे उन्होंने बच्चे पांच ककारी वर्दी पा के वधिया विद्या हासिल कर सकन, फिर गल बनेगी। गुरु प्यार वाले हो, उस तो बाद साढ़े कोल वधिया कोचिंग सेंटर होने चाहिए, जिहड़े साढ़े बच्चे मैरिटोरियस ने, चंगी पढ़ाई कर रहे ने, चंगे मैरिट दे विच आउंदे ने, उन्हां दे वास्ते साढ़े कोल धार्मिक तौर दे उत्ते हर जिले दे अंदर एक वधिया कोचिंग सेंटर होवे, जिहदे विच जेकर सानू पेमेंट देनी है वह जो मास्टर ट्रेनर ने उत्थों पेमेंट दे उत्ते असीं लै सकीए, ते नाल जो साढ़े रिटायर्ड सिख ऑफिसर ने लाइक ट्रीन लोग ने, यह गल नहीं कि सिख दिमाग जो है वह जरखेज नहीं, बहुत वर्टाइल दिमाग है, अज जिदे उत्ते मैं तुहाडे नाल गल कर रहा, तुहाडे नाल जुड़ रहा, ये जो ऑप्टिकल फाइबर है इसके फादर नरिंदर सिंह कपानी ने, यह सरदार जी सन, तो इस तरह के किन्ने सरदार ने, किन्ने सिख ने जिन्ह ने मल्ला मारिया ने पढ़ाई के खेत्र के अंदर, रिसर्च के खेत्र के अंदर, असी उन्होंने लोगों की सर्विस लै सकीए, तो फिर अपने बच्चों चंगे कंपीटिटिव एग्जाम्स वास्ते तैयार कर सकी। असं गल करते हैं कि यहूदियों के उत्ते जुल्म होया, बहाइयों के उत्ते जुल्म होया, साढ़े नाल दे बराबर का जुल्म उन्होंने सहया, लेकिन उन्होंने की किया अपनी कौम के बच्चों चंगी विद्या दे के अज अमरीका वर्गे देश वड्डे वड्डे जो देश ने उन्होंने उत्ते उन्होंने बच्चों का हर फील्ड के अंदर कब्जा है, उस देश के अंदर चंगे चंगे अहदियां ते बैठे ने, ते गुरु प्यार वाले उन्होंने पॉलिसीज़ दे विच वो पॉलिसी मेकर ने एग्जीक्यूट कर रहे ने, ते असी भी इस पासे सोचन दा यतन करिए। साडे कोल गुरु घरां दे नाल वोकेशनल सेंटर चाहिए ने, उन्हां वोकेशनल सेंटर्स दे अंदर जिहड़ा बच्चा थोड़ा बहुता पढ़ाई दे विच कमजोर है उसनू कंप्यूटर की ट्रेनिंग मिल जाए, उन्हू इलैक्ट्रीशियन की ट्रेनिंग मिल जाए, उसनू किसी होर जो है ट्रेड की ट्रेनिंग मिल जाए, ताकि वह बच्चा किते अनइम्पलॉयड ना रवे, बेकार ना रवे, वह समझे कि मेरी कौम ने मेरी बांह पकड़ी, तो फिर वह किसी विरोधी की किसी साजिश का शिकार नहीं होगा, वह अपने आप जो है एक तो गुरसिख रहेगा, उन्होंने असी गुरसिख बना भी सकते हैं, वह पक्का दृढ़ भी हो जाएगा, वह पाई ककारी भी हो जाएगा, वह धार्मिक भी हो जाएगा, धर्म के सिद्धांतों नाल प्यार करने वाला भी हो जाएगा, तो उसकी अपनी जो है अनइम्पलॉयमेंट वह भी खत्म हो सकती है। इस तरीके दे नाल असी गिला करते हाँ कि साढ़े कोल बहुत अच्छे स्पोर्ट्समैन ने, पर सरकारां चुनन वेले साडे बच्चियां नूं जो है उन्हां दी चोण नहीं करदे, ते साडे कोल अपने जो ने अच्छी स्पोर्ट्स अकैडमीज होनी चाहीदियां ने,
जिन्हां दे अंदर साडे वधिया खिलाड़ी बच्चे तैयार होण गुरु घरां दे नाल, जेकर उस वेले मल खाड़े हो सकते सन, अज असीं अपनी जवानी नूं भटकण तों बचाउण दे वास्ते असीं गुरु घरां दे नाल अच्छी जिम्स खोल सकदे हां। बच्चा आवे जिम्स दे अंदर साडा इतिहास लिखिया होवे, जिम्स दे अंदर साडे शहीदां दे जोने ओह चित्र होण, ते फिर गुरबाणी दे शब्द कीर्तन उत्ते चल रहे होण, ते बच्चा अपनी फिजिकल कसरत भी करे, ते उस नूं जे कदे फ्री दे विच ओह सेवा मिलेगी, ते बच्चा अपने आप जो है सिक्खी दे नाल जुड़िया रहेगा। इस चीज़ नूं असीं जो है बाखूबी जानते हाँ। ते फिर उस तो बाद सब तो वड्डी गल कि हर सिख जो है वह तत्पर हो जाए, वह हर सिख जो है वह सिर जोड़ के बैठन की गल करे। तो फिर जितनिया साड़िया प्रचारक जथेबंदियां ने, जिन्हें साडे प्रचारक ने, वह कोशिश करन कि अजोका जो समा है इस समय नूं भंपदे होए, जो हालात ने इन्हां नूं समझदे होए, एक जो साडे कोल कामन मिनीमम प्रोग्राम होवे, जथेबंदियां अपनी थां ते, पोलीटिकल पार्टीज अपनी थां दे उत्ते, लेकिन साडा एक कामन मिनीमम प्रोग्राम होवे। असीं मुबारक दिंदे हां कि हजरत मुहम्मद साहब वास्ते एक बीबी ने टिप्पणी कीती, ते मैनू बाहर दा ते पता नहीं, साडे इलाके च पेट्रोल दी शार्टेज चल रही है, सारा इस्लाम जगत अरब कंट्रीज जो ने वह एक पासे खड़िया हो गई ने, ते भारतवर्ष ने जो अपने डिपू ने शायद उन्होंने रिजर्व जो है उन्होंने रोक लिया, तो इधर सप्लाई बंद हो गई, पेट्रोल जो है बहुत घट लभ रहा है कि भाई उन्होंने शायद सप्लाई बंद करनी है। सो गुरु प्यार वाले, साडा भी कामन मिनीमम प्रोग्राम होवे कि असी अपनी कौम के वास्ते किसी कुछ मुद्दों के उत्ते अपने सारे मतभेद भुला के कट्ठे हो जाइए। किसी विद्वान ने बड़ा सुंदर लिखिया है कि फिर असी गिले करते हाँ, शिकवे करते हाँ, वह गलत है, वह गलत है, कहिंदा भाई सवाल ये नहीं कि उसने डसा क्यों, सवाल यह है कि आस्तीन में सांप पाला ही क्यों। जरा भी सप आस्तीन का सप बनता हो उसनों हवा दे के उच्चा ना चुकिया जाए, जरा पंथ दुखी हो, जरा पंथ का नुकसान करने वाला होंथ की लीडरशिप या सिख कौम की संगत इतने सुचेत हो उसनों पहले ही जो है वक् कर दे। तो साढ़े को ज्ञान इन्ना होना चाहिए है कि जिमें इकबाल जिसने लिखा सी सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, जो उसने देखा कि उसका धर्म खतरे के अंदर आया, कतलोगारत शुरू हुई, तो उसने एक गल कही सी, मुसल्ला बेच खंजर खरीद ए बेखबर जाहिद, नमाज ये तेरी सजदे ये तेरे अब खतरे में है, कि भाई तेरी नमाज ते तेरा जो सजदे ने ये खतरे च ने, हुण मुसल्ला बेच दे खंजर खरीदन की कोशिश कर। भाव इनकलाबी बिरती होनी चाहिए है, हालां भी कुछ नहीं बिगड़िया, तूफाना चो एक कौम निकलती रही है, अगे भी निकलांगे, विश्व पद्धर दे उत्ते एक कौम फैल चुकी है, ते साडा सारियां दा एक नैटवर्क होवे विश्व पद्धर दे उत्ते, ते असी एक किसे सेंट्रल धुरे दे उत्ते, एक सेंट्रल पॉइंट दे उत्ते जुड़ के अपनी कौम दी चढ़दी कला दी गल कर सकीए। आखर दे विच के जदों असी देखदे हाँ रोस किस गल दा बनदा है, सवाल ये नहीं कि क्यों नूर की है बेकदरी, सवाल ये नहीं कि क्यों नूर की है बेकदरी, सवाल ये है कि मोतबर अंधेरा क्यों है। सानू साडे शहीदां दी बेकदरी हुई, नौजवान जेलां विच ने, नौजवान जो ने वह सारी जिंदगी अपनी कौम दे लेखे लागे, जो तड़प रखण वाले प्रचारक ने उन्हां नू दो डंग दी भावें रोटी नहीं नसीब हो रही। इस गल का कोई गिला नहीं कि जेडे पंथ प्रस्त ने उन्हां नू अखौती पंथक सिर दा जो है कोई सत्कार नहीं दे रहे। इस गल का कोई गिला नहीं कि जेडे दिन रात करके कौम दे चढ़दी कला वास्ते किते प्रचार कर रहे ने, या कौम दी चढ़दी कला वास्ते तसीहे जिन्होंने चले ने, चाहे वह किसी भी तरीके दे नाल फील्ड दे अंदर ने, बच्चियां नू पढ़ा रहे ने, लिटरेचर वंड रहे ने, समागम कर रहे ने, और निष्काम ने, उन्हां दी कोई कदर नहीं। इस गल का कोई गिला नहीं, गिला इस गल का है कि अंधेरा मोतबर क्यों है। जेडे पंथ दियां जड़ां कट्टण वाले ने, पंथ दियां जड़ां च तेल पाउण वाले ने, सिक्खी का कान करन वाले ने, उन्हां नू क्यों मोतबर मनिया जा रहा है, बस इस गल का गिला है। वही वाद कट लिखी मां करनी जी, वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतह।